चलो इसको फाड़ देती हूँ, मैंगो वाला आइसक्रीम को। बहुत अच्छा है। चमेली दीदी मुझे भी दो ना। चल भाग जा यहाँ से। चमेली दीदी ने मुझे नहीं दिया। मेरे घर का ताला भी लॉक है, चुपके से जाना पड़ेगा, घुसना पड़ेगा। अरे हाँ घुस गया। चलो चलो जल्दी जाना पड़ेगा। अरे कुछ पैसे हैं, चलो इसको निकाल के दुकान में जाऊंगा। भाई साहब बहुत गर्मी है, पंखा चालू कर लेता हूँ, बहुत ठंडी ठंडी हवा चल रही है। चलो अब आइसक्रीम खाता हूँ। बहुत ही टेस्टी है। अंकल अंकल मुझे इमली वाली चॉकलेट चाहिए, दो ना मुझे। जो चाहिए वो खुद से ले लो बेटा। चलो ये इमली वाली टॉफी ले लेता हूँ। चलो इसे तोड़ता हूँ। दोस्तों ये बहुत ही अच्छा इमली टॉफी है। इसके लिए एक लाइक तो बनता है दोस्तों।